रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। मिस्टर इंजीनियर चैनल में, यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। तो आज ये मेरे पास कोरियर आया है, ये है फ्रोनस का PV 5000 मॉडल। और इसमें जो फॉल्ट आ रहा है ये देखिए, मैं आपके सामने इसका फॉल्ट शेयर कर देता हूँ। ये 24 वोल्ट का है दोस्तों, 2 बैटरियों वाला, और ये 09 का इसमें एरर आ रहा है। तो चलिए दोस्तों इसको ओपन करते हैं। ये फर्स्ट टाइम जो है ये ओपन होने वाला सेट, तो इसके हालात मैं आपको दिखा देता हूँ कि जो सेट फर्स्ट टाइम ओपन होता है उसको देखें, उसमें डस्ट कितनी होती है ये चेक करें। इसमें डस्ट दोस्तों कितनी है ये चेक करें। तो इसकी सफाई वगैरह करते हैं। सफाई वगैरह तक जो है इसके जेनियन लगे हुए हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इसको ब्लोअर लगाते हैं ओपन करके, फिर इंशाल्लाह मैं आपसे शेयर करता हूँ। बोर्ड ओपन करने के बाद मैं आपसे शेयर करता जाऊं कि जो है 09 फॉल्ट दोस्तों, इसके 09 फॉल्ट जो हैं ये आउटपुट के अगर IGBD शॉर्ट हो जाएं, ये लगे हुए इनका भी 09 आता है। और अगर ये इसे हम कहते हैं चार्जिंग वाला हिस्सा ना, अगर ये शॉर्ट हो जाएं तो भी 09 आता है। इस बोर्ड के जो मैंने ओपन किया है, इस बोर्ड के दोनों साइडों के ये देखें IGBD भी शॉर्ट हो चुके हैं और DC सेक्शन भी। देखें बाज़ का ये होता है कि खाली DC सेक्शन शॉर्ट होता है तो 52 नंबर फॉल्ट आता है, और जो है इन्वर्टर सोलर के ऊपर चलता रहता है। जैसे ही हम इसको बैटरी के ऊपर शिफ्ट करेंगे तो ये 52 नंबर फॉल्ट देता है। लेकिन अब कुछ सिचुएशन हो रहा है, यानी कि ये देखें यहाँ पे जो सिचुएशन है वो आपके सामने है, ठीक है। ये दोस्तों NCE ये लगा हुआ है 82H140। तो इससे मिलता जुलता हम मॉसफेट इंस्टॉल कर सकते हैं, या हमें चाहिए कि हम जो है अगर हम जेन्युइन काम करके देना चाहते हैं तो हम बिल्कुल या तो इसके एम्पेयर वाट वोल्ट दोनों चीज़ मद्देनज़र रखते हुए इसके बिल्कुल मुताबिक इंस्टॉल करेंगे, और या फिर जो है हम यही इंस्टॉल करेंगे जो इसमें लगा हुआ है। मेरे पास अब ये नहीं है और ये मुश्किल से ये मॉसफेट मिलता है। अब सवाल आ गया कि यार अगर ये मेरे पास नहीं है तो हम इसकी जगह पे कौन सा मॉसफेट लगाएंगे ताकि यार इसका क्लेम दोबारा ना आए। ये 3.5 किलोवाट PV 5000 है, तो इसको लोड भी पूरा उठाना चाहिए। दोस्तों मेरे पास ओरिजिनल जेन्युइन जो है 85T16 पड़े हुए हैं, वो यहाँ पे बहुत बेहतरीन काम करते हैं, जो है 3 किलोवाट के ऊपर। बाज़ कात इन्वर्टरों में वो 6 किलोवाट में भी लगे होंगे, आपने देखा होगा कुछ 6 किलोवाट के इन्वर्टरों में भी लगे होते हैं। तो दोस्तों अगर आपके पास अच्छे मॉसफेट और अच्छे IGBD हैं तो मेरा आपसे यही कहना है कि आप वो इंस्टॉल करके दें, ना कि जो टांगे लगी वाले होते हैं ना, वो नहीं आपने यूज़ करने हैं। जिसकी टांगे लगी हुई होती है ना IGBD की, वो नहीं आपने यूज़ करनी। अच्छा, जो इसका AC सेक्शन है इसमें लगे हुए हैं DXG 40N65। तो दोस्तों इसकी जगह पे आप 40T65 भी लगा सकते हैं, 40N65 भी लगा सकते हैं, 60N60 भी लगा सकते हैं, और 75N65 भी लगा सकते हैं इसकी जगह पे। अगर आप ये IGBD थोड़ा सा अच्छा करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, अगर आपके पास इसके साथ का नहीं है। तो मेरे पास 40T60 भी पड़ा हुआ है, मेरे पास 60T60 भी पड़ा हुआ है, और इसके अलावा मेरे पास बिल्कुल जो ओरिजिनल है ये लगा हुआ, बिल्कुल ये भी मेरे पास पड़ा हुआ है। तो दोस्तों ये वाले जो हैं ये मेरे पास पड़े हुए हैं, तो मैं इसकी जगह पे यही इंस्टॉल करूँगा जो इसके AC सेक्शन में लगे हुए हैं। तो मैंने चेक किया इसको ब्लोअर वगैरह लगाने के बाद, तो ये 5 अदर जो हैं जो दोस्तों, ये 1 2 3 4 और 5 ये शॉर्ट आ रहे हैं। ये वाले 4 अदर जो हैं ये शॉर्ट नहीं हैं। तो ये मेरे पास ओरिजिनल नंबर पड़ा हुआ है, मैं इस पर वो ओरिजिनल नंबर IGBD इंस्टॉल करूँगा। और जो DC सेक्शन है दोस्तों, अगर मेरे पास यानी कि पड़े हुए हैं 85T16, तो अगर आपके पास 85T16 हैं तो आप लगाएं। अगर 85T16 नहीं है तो आपके 100E10 भी यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हो। और अगर आपके पास ओरिजिनल की बात कर रहा हूँ दोस्तों, अगर आपके पास ओरिजिनल, मैं आपको एक 85T16 ओरिजिनल भी दिखाता हूँ। मैं आपको इसकी जगह पे और क्या नंबर लगा सकता हूँ, क्योंकि ये ड्यूअल चैनल चॉपर है
तो यहाँ पे मैं 15T14 भी लगा सकता हूँ, वो भी मेरे पास ओरिजिनल पड़ा हुआ है। अच्छा जी, ये आ चुके हैं, देखें जो मैं आपको बता रहा था कि आप कौन से मॉसफेट इसमें लगा सकते हैं। ये देखें, ये जेन्युइन है दोस्तों, ये ठप्पे वाला माल नहीं है, जो ओरिजिनल नहीं होगा उसके ऊपर ना ठप्पा लगा होगा। ये देखिए, ये 15T14 मेरे पास, ठीक है, और ये 85T16 है। ये दोनों ही जो हैं ये मॉसफेट जेन्युइन मॉसफेट है। और अगर आपके पास 85T16 है, 85T16 इस्तेमाल करें। अगर आपके पास 15T14 हैं, NEC का है, ये देखें दोनों एक जैसे, एक ही कंपनी के हैं। अगर आपके पास ये हैं तो ये इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर दोनों में से कोई नहीं है तो फिर आपके 110 इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों कोशिश करें ओरिजिनल मॉसफेट इंस्टॉल करें। मेरे प्यारे दोस्तों, मैंने कर दिया है इसको फिट। अगर आपने अपनी तसल्ली से काम किया है, वीडियो बनाने का मकसद क्या होता है कि यार आपको एक चीज़ से गाइड करना कि यार अगर आप ऐसे काम करोगे तो इंशाल्लाह आप फिट करके ही इसको चेक कर सकते हो, और इंशाल्लाह ये 100% ओके ही होगा। तो ऑन करते हैं, ऑन करके चेक करते हैं इसको। ये देखें 240 वोल्ट दोस्तों रखे हुए हैं इन्होंने। ये देखें फ्रोनस इसका ऑन हो गया, ठीक है, और 240 वोल्ट आउटपुट दे दिए हैं दोस्तों। देखें माशाल्लाह से मैंने जो भी इसमें फ़र्स्ट मरतबा, ये पहली मरतबा खुला, मैं आपको बंद करके इसको वो चेक भी करवाता हूँ। मैंने इसको जेन्युइन ही रहने दिया। देखें पेपर शेपर वैसे ही लगाया जैसे पहले लगा हुआ था, ठीक है, और माशाल्लाह से सफाई भी अच्छे तरीके से कर दी है, और बिल्कुल जेन्युइन काम किया इसका। क्योंकि ये फ़र्स्ट टाइम खुला था तो मैंने इसको ऐसे ही रहने दिया कि जैसे जेन्युइन ही होता है। इसमें जो भी चीज़ इंस्टॉल की है मैंने जेन्युइन की है, इंशाल्लाह इसका क्लेम नहीं आएगा 100%। तो अल्लाह खैर रखे इंशाल्लाह। दोस्तों ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल का विज़िट करें, आपको ज़रूर ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने को मिलेगी। नेक्स्ट वीडियो आपसे जा चाहता हूँ, आपका दोस्त मोहम्मद अकरम। अल्लाह हाफिज़।